बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। आज की अहम खबरें। आज भी लाहौर के मुख्तलिफ इलाकों में वक्फे से मानसून बारिश का सिलसिला जारी है। कहीं हल्की तो कहीं तेज बारिश ने मौसम को खुशगवार बना दिया है, जबकि महकमा मौसमियात के मुताबिक आइंदा दिनों में भी बारिशों का इम्कान मौजूद है। शहर के मुताबिक इलाकों में सड़कों पर पानी जमा होने से ट्रैफिक की रवानी मुतासर हुई, जबकि नशेबी इलाकों, गली मोहल्लों और बाद बाजारों में पानी खड़ा होने के बाद शहरियों को आमदोरफ्त में मुश्किलात का सामना करना पड़ रहा है। कई मसरूफ बाजार इस वक्त नदी नालों का मंजर पेश कर रहे हैं। दुकानदार अपनी दुकानों के सामने से पानी निकालने में मसरूफ हैं, जबकि खरीदार भी एहतियात के साथ खरीदारी कर रहे हैं। दूसरी जानब गर्मी की शिद्दत में वाजिया कमी आई है। ठंडी हवाओं और मुसलसल बारिश ने शहरियों को शदीद हबस और गर्मी से वक्ती निजात दी है। पार्कों, सड़कों और खुले मकामात पर लोग खुशगवार मौसम से लुत्फ अंदोज होते दिखाई दे रहे हैं। ट्रैफिक पुलिस ने शहरियों को अपील की है कि बारिश के दौरान गैर जरूरी सफर से गुरेज करें, गाड़ी आहिस्ता चलाएं, महफूज फासला रखें और पानी से भरी सड़कों पर एहतियात से सफर करें। इंतजामिया की जानिब से वासा और दीगर मुतल्लिका अदारों की टीमें निकासी आग के काम में मसरूफ हैं, ताकि शहरियों को कम से कम मुश्किलात का सामना करना पड़े। महकमा मौसमियात का कहना है कि मौजूदा मानसून सिस्टम के बाद लाहौर और पंजाब के मुख्तलिफ इलाकों में वक्फे से मज़ीद बारिशें मुतवक्का हैं, इसलिए शहरी मौसमी सूरत हाल पर नज़र रखें और एहतियाती तदबीर अख्तियार करें। ये थी आज की अहम खबरें। मज़ीद ताज़ा तरीन अपडेट के लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब करें। बारिश के दौरान ऊंची छतों पर जाकर नज़ारा करते वक्त इंतहाई एहतियात करें। गीली छतें और किनारे फिसलन का बास बन सकते हैं, जिससे हादसात का खतरा बढ़ जाता है। बच्चों को गीले छत पर न जाने दें, बिजली के तारों से दूर रहें और गर्म चमक के दौरान खुले आसमान तले या बुलंद मकामात पर खड़े होने से गुरेज करें। अपनी और अपने अहल खाना की हिफाजत को हमेशा तरजीह दें। बारिश के बाद जमा होने वाले पानी में नहाने या बच्चों को गीले होने से गुरेज करें। ऐसे पानी में जरासीम, वायरस और मच्छरों की अफजाइश हो सकती है, जिससे जल्दी इन्फेक्शन, बुखार, डेंगू, मलेरिया और दीगर बीमारियां फैलने का खतरा बढ़ जाता है। अपनी और अपने बच्चों की सेहत के तहफ़्फ़ुज़ के लिए साफ पानी इस्तेमाल करें और गैर ज़रूरी तौर पर जमाशुदा बारिश के पानी से दूर रहें। लाहौर के मुख्तलिफ नशेबी इलाकों के रहायशियों ने वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज से अपील की है कि बारिश के दौरान इनके इलाकों में शदीद पानी जमा होने का मसला फौरी तौर पर हल किया जाए। इलाका मकीनों का कहना है कि हर बार बारिश होते ही उनकी गलियों, बाजारों और मार्केटों में 3 से 4 फुट तक पानी खड़ा हो जाता है, जिसके बाद आमदोरफ्त बुरी तरह मुतासर होती है। शहरियों को घरों से निकलने, बच्चों को स्कूल भेजने और रोजमर्रा के काम अंजाम देने में शदीद मुश्किलात का सामना करना पड़ता है। रहायशियों ने मुतालबा किया है कि निकासी आग के निज़ाम को बेहतर बनाया जाए, नालों और केबल लाइनों की बावक्त सफाई की जाए और ऐसे मुस्तकिल इक़दामात किए जाएं ताकि हर बारिश के बाद शहरियों को इस सूरत हाल का सामना न करना पड़े। इलाका मकीनों ने वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज से दरखास्त करते हुए कहा कि खुदा हमारे इलाके के लिए भी कुछ सोचें। बारिश के दिनों में हमारी गलियां, बाजार और मार्केटें तालाब का मंजर पेश करती हैं। हमें इस दर्दनाक मसले से निजात दिलाने के लिए फौरी और मौसर इक़दाम किए जाएं।